हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे इस यूट्यूब के चैनल में। और इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि अगर आप सब लोग यहां पे पेटीएम के एप्लीकेशन पर जब भी किसी को पेमेंट सेंड करते हैं, पेमेंट करते हैं, तो फिर यहाँ पे आपके फ़ोन पर जो साउंड बजता है गाइस, यहाँ पे जैसे ही पेमेंट आपका सक्सेसफुली सेंड हो जाता है, चला जाता है, तो आपके फ़ोन पर साउंड बजता है। तो यहाँ पे आपके फ़ोन पर वो साउंड नहीं बज रहा है अब। तो इस प्रॉब्लम को आपको यहाँ पे कैसे सॉल्व करना है वो मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ। तो चलिए गाइस, मैं आपको बताता हूँ। तो यहाँ पे आप लोगों को इस प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए सबसे पहले आपको यहाँ पे क्या करना है, सबसे पहले आपको सेटिंग्स को ओपन कर लेना है। उसके बाद यहाँ पे आप लोगों को इस तरीके से एप्लीकेशन वाले ऑप्शन पे जाना है और मैनेज एप्लीकेशन वाले ऑप्शन पे जाना है। और गाइस, यहाँ पे आप लोगों को इस तरीके से जो है पेटीएम लिख के सर्च करना है। जैसे ही आप लोग पेटीएम लिखेंगे तो ये आ जाएगा, आप उसको ओपन कर लीजिए। ओपन करने के बाद यहाँ पे आप लोगों को इस तरीके से दिखाई देगा। तो फिर गाइस, यहाँ पे आपको क्या करना है, यहाँ पे आप लोगों को ऐप परमिशन पे क्लिक करना है। उसके बाद गाइस, यहाँ पे आप लोगों को जितना परमिशन मांगता है, जो भी परमिशन आप लोगों को यहाँ पे मांग रहा है, सभी का परमिशन यहाँ पे आप लोगों को अलाउ कर देना है। सभी परमिशंस को आप यहाँ पे अलाउ कर दीजिए इस तरीके से क्लिक करके। जैसे ही आप लोग यहाँ पे सभी परमिशंस को अलाउ करेंगे तो गाइस, उसके बाद आपकी प्रॉब्लम यहाँ पे सॉल्व हो जाएगी। तो इस तरीके से आप जो है इस प्रॉब्लम को सॉल्व कर पाएंगे। तो चलिए गाइस, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।